क्या आप भी एक नई कार लेते समय 40 से 50 हज़ार रुपये सेव करना चाहते हैं? अगर आपका जवाब यस है तो इस वीडियो के एंड तक बनिएगा, क्योंकि मैं आपको ऐसी कुछ टिप्स एंड ट्रिक देने वाला हूँ जो आपको कहीं और नहीं मिलने वाली है। और ये टिप्स एंड ट्रिक यूज़ करके आप मिनिमम कुछ नहीं तो 40 to 60,000 रुपीज़ आप आराम से सेव कर लेंगे कोई भी कार लेते समय। तो इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। टिप नंबर 1, ऑलवेज बाय अ न्यू कार एट द एंड ऑफ द ईयर और एट द एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर। क्योंकि अगर आप इस समय कार खरीदते हैं तो डीलर्स के पास क्या होता है कि लेफ्ट ओवर स्टॉक्स रहते हैं, जिसको उनको क्लियर करने के लिए वो उन पे कुछ ना कुछ डिस्काउंट्स वो चलाते रहते हैं। और वो डिस्काउंट वेरी कर सकते हैं अराउंड 10,000 to 50,000 तक। वो डिपेंड करता है कौन सी कार और कौन सी कंपनी की कार आप बाय करना चाहते हैं। तो टिप नंबर 2, ट्राई टू बाय अ मीडिया व्हीकल। यस दोस्तों, जो मीडिया व्हीकल्स होते हैं, जो कि टेस्ट ड्राइव व्हीकल्स भी जिन्हें हम कहते हैं, जो डीलरशिप पे पड़े रहते हैं हमेशा आपकी टेस्ट ड्राइव के लिए, तो उन पे क्या होता है कि जनरली वो व्हीकल्स अराउंड 10,000 12,000 ड्रिवन होते हैं। तो उसमें क्या होता है कि अगर आप एक नेगोशिएशन आप डीलर से बैठा पाएँ, अगर अच्छा नेगोशिएशन आप कर लेते हैं तो मिनिमम आप 80,000 और मैक्सिमम 1.5 लाख तक का भी आप डिस्काउंट उस व्हीकल पे पा जाएंगे। और मेन बात ये कि वो उस कार के आप फर्स्ट ओनर ही रजिस्टर होंगे, ऐसा नहीं होगा कि वो कार सेकंड हैंड होगी। तो सेम कार है, एक शोरूम प्राइस पे आपको अराउंड 1 लाख टू 1.5 लाख ऑफ भी मिल जाएगा और उसके बाद आप उस कार के फर्स्ट ओनर भी कहलाएंगे। टिप नंबर 3 एंड द फाइनल टिप, डू नॉट बाय द इंश्योरेंस फ्रॉम द डीलरशिप। यस, यू हर्ड मी राइट, डू नॉट बाय द इंश्योरेंस फ्रॉम द डीलरशिप। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको स्कॉर्पियो एन का एग्जाम्पल देता हूँ। हाँ दोस्तों, मैंने स्कॉर्पियो एन का एक कोटेशन मंगा रखा है डीलरशिप से, जिसकी मदद से मैं आपको इजीली एक्सप्लेन कर दूंगा हमें क्यों नहीं इंश्योरेंस डीलरशिप से लेना चाहिए। तो चलिए हम उस वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। आपको पॉलिसी बाजार की ऑफिशियल वेबसाइट खोल लेनी है। उसके बाद आपको कार इंश्योरेंस में जाके यहाँ नीचे आपको ब्रांड न्यू कार का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल्स फिल करनी है। आप कौन सी कार ले रहे हैं, वो किस टाइप की है, कौन सा वेरिएंट है। सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन खुलकर आएगी। ये वीडियो किसी भी कंपनी के थ्रू स्पॉन्सर नहीं है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि इंश्योरेंस में कितना गैप है। आप यहाँ पे देखिए 38,000 से इंश्योरेंस स्टार्ट है और वहाँ पे आपको 82,000 का इंश्योरेंस मिल रहा है। तो दोस्तों, आपको मेरी टिप्स एंड ट्रिक कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।